बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube चैनल पर। आज जो हम ये वीडियो बना रहे हैं वो हम इसलिए आपको बना के दिखा रहे हैं ताकि आप अपने व्यवसाय में कम से कम समय लगाकर और कम से कम लागत लगाकर आप अच्छे टेक्नीशियन बन सकते हैं, अच्छे कारीगर बन सकते हैं, जिसके लिए आपको हमारे इंस्टीट्यूट में आकर के और डेमो क्लासेस लेकर के अपने कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें आपको देखेंगे कि स्प्लिट एसी और उनकी वायरिंग और उनकी इंस्टॉलेशन व सर्विसिंग बताई जाएगी। वह अलग अलग प्रकार की मशीनें यहाँ पर हैं, अलग अलग तरह से अलग अलग ढंग से आपको वॉशिंग मशीनों पे काम करवाया जाएगा। आप देख सकते हैं कि अभी लाइव क्लासेस चल रही हैं डेमो क्लासेस के साथ साथ, जिसमें बच्चे प्रैक्टिकल कर रहे हैं। तो आपको ये मौका है कि आप आएँ और हमारा इंस्टीट्यूट ज्वाइन करें।